नहीं, परेशानी तो नहीं हुई बिकॉज़ अभी काफ़ी साल काम करते हुए बॉलीवुड में. यस, एक ये था कि हम जितने बॉलीवुड में गाने मैंने जितने भी प्रोड्यूस अरेंज किए हैं, ये फिल्म बहुत अलग थी उससे. टोटली डिफरेंट कॉन्सेप्ट. इट्स अ वेरी ऑफ ब्रीट फिल्म. इट्स नॉट व्हाट वी रेगुलरली डू इन बॉलीवुड. परेशानी ये थी कि इनका एक स्पेसिफिक जॉनर था जो इन्होंने मुझे एक्सप्लेन किया था. दिस इज़ द बाउंड्री दैट यू नीड टू बी वेरी अंडर करंट म्यूजिक. है सर, वेरी अंडर करंट, नॉट टू लाउड. एंड आई थिंक मैं और वीर सर डे वन से ही क्लिक कर गए. द फर्स्ट टाइम ही मेट मी ही गेव मी अ स्मॉल पीस टू वर्क ऑन एंड आई प्रेजेंटेड दैट पीस टू हिम एंड ही लव्ड इट एंड आई थिंक वी जस्ट क्लिक फ्रॉम डे वन. एंड आई थिंक देयर वर नॉट टू मेनी चेंजेस आल्सो इन द म्यूजिक. इट वाज Actually, in fact, music in this film, music has a different character by itself because it is connected to your own sensibilities. It's not just like that you hear and you enjoy this music. It's not like that. It's a music which actually goes deep inside your own self and then trying to bring out a different kind of a feeling, a different kind of a vision in your thought process. So here, where about 6-7 music directors ke sath mere sath mulaqat hua tha, phir ultimately I came back and I met Nishad and I spoke to him and I explained to him what exactly I want. I didn't want a kind of a music with a kind of a certain rhythm or certain melodious form. It was not like that. So I explained to him and he understood it, and that's what I liked, because understanding something and then using your potential, your talent to bring out to something in tune with what you have understood, it makes a lot of difference. So he is a talented person. Thank you, sir. He is a very potentially very strong person. At the same time, he could understand what I was trying to communicate to him, and he felt and he realized it, and he developed something, and I found that something very novel he is able to develop. And that was how that is the basics of our development as far as the music is concerned. And then gradually we give little hints here and there to develop it, to make it more better, and that's the way it works. Producer sir, आपको कैसा लगा music जब आपने सुना या कुछ? बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा, क्योंकि हम लोग पूरा काम कर रहे थे. जब भी काम कर रहे थे वो सबसे अच्छा पार्ट लगा कि हम ये वो बहुत, क्योंकि जब वीर सार का साथ डिस्कस हो रहा था तो सर बोल रहे थे कैसे करेंगे, क्योंकि बहुत सारा म्यूजिक डायरेक्टर का साथ हम बैठते थे. ये एक दिन फिर निशाद जी का मेरा पहले से दोस्ती थी, तो मैंने ऐसे ही निशाद जी को कॉल लगाया कि आप आ जाइए बैठते हैं. फिर जब भी एक ही बार में सर ने उनको बोला और शुरू हो गया, तो जब एक ही फैमिली वेट में काम होता है, फ्रेंडली में काम होता है, तो काम अलग होता है और बहुत अच्छा होता है. तो इसी से हमने आगे सी लुक एट सिनेमा एज अ काइंड ऑफ अ लैंग्वेज. नाउ व्हेन यू थिंक ऑफ अ लैंग्वेज, योर मेन कंसर्न इज हाउ टू रीच टू द पीपल एंड हाउ यू रीच टू द पीपल एंड इन व्हाट फॉर्म यू रीच टू द पीपल एंड व्हाट नॉवेल्टी यू आर ब्रिंगिंग
to develop a new awareness, new understanding in the minds of the people. That's what brings, that makes cinema a very, very potential force. And that is how India has been a tremendous country with so much potential, so much talent, that they are able to create a lot of credibility in terms of this language. But I still feel the language needs to be still developed, because that is the clue on the basis of which all the talented people will find a new form of expression within themselves. It's not the question of you like it, so that is the end of it. It's not that. If you like it, why you like it, what is the nature of its liking, and what is the credibility of that liking, and what is the capacity of your reasoning power which makes your liking to be so valuable? So how valuable is your liking will help cinema also to grow. And that's what I look at. से सबको लगता होगा कि इनर वॉइस आपकी अंतरात्मा क्या कह रही है, तो मैंने भी वही सुना कि अंतर्ध्वनि जब नाम फाइनल हुआ तो जब मेरे पास स्टोरी आई देन मेरी भी इनर वॉइस जो बोली कि क्या है एक्चुअल में अंतर्ध्वनि है क्या, और मैं जब स्क्रिप्ट के ऊपर गई, क्योंकि हर एक्टर पहले काम करने से पहले स्क्रिप्ट क्या है देखना चाहता है, जब मैंने देखा तो मेरी इनर वॉइस कहा कि नहीं बहुत ही ज़बरदस्त स्टोरी है, यू शुड वर्क, तो मैंने ये काम किया अंतर्ध्वनि में. जब मैंने पहले इस फिल्म का नाम सुना अंतर्ध्वनि, तो पहला विचार मेरे मन में यही आया कि अंतर आत्मा की कोई आवाज़, लेकिन फिर मैं एज ए एक्टर मैंने सोचा कि हर एक बंदा, हर एक करेक्टर, कोई नेगेटिव है कोई पॉजिटिव है, हर एक की जो अंतर आत्मा की आवाज़ अलग अलग है, उसके काम के हिसाब से है. फिर मैंने जब स्क्रिप्ट को पढ़ा धीरे धीरे पता चला कि क्या है. लाइक शी इज एब्सोल्युटली राइट बी सर, आई थिंक उनकी बहुत सारी क्वालिटीज है, बट वेन यू एक्चुअली मीट हिम, वेन यू स्पेंड टाइम विद हिम, तो ऐसा लगता है कि सम क्वालिटीज रियली स्टैंड आउट, सच इज हिज एनर्जी लेवल. दिस एज ही नेवर सिट्स डाउन, लाइक हमारे पैर दर्द कर रहे हैं कुछ भी है चेयर पर, हम बैठ जाते थे आधे एक घंटे के बाद, बट ही नेवर सिट्स डाउन. जितने भी एडीज थे वहाँ, जो यंग थे 25 ईयर या 6 ईयर ओल्ड, उनके साथ काम कर रहे थे, वो सबको भगा के रखते थे, वो शाम को सबकी हवा निकल जाती थी उनकी, और ये सर चलते रहते थे, कुछ देखना है शॉट लेना है कहाँ से, दूर दूर जंगल में चले जाते थे, वो पीछे भागते थे. इज ऑलवेज फोकस्ड टुवर्ड्स जो भी शॉट लेना है, देयर वाज नो कॉम्प्रोमाइज, वेरी फोकस्ड टुवर्ड्स व्हाट ही वांट्स. एंड ही इज द ओनली पर्सन जो सुबह 4 बजे से उठते थे और रात के 11 बजे तक काम करते थे. बाकी हम लोग सब सेट में लेट पहुंचते थे, वो सबसे पहले पहुंचते थे. इवन इफ आर्ट डायरेक्टर से पहले सर पहुंच जाते थे कहां पे क्या लगेगा देखने के लिए. कहानी के बारे में तो हमें भी कुछ पता नहीं. ज़्यादा एक आई थिंक जो मैंने पहले बताया कि इट्स अ स्टोरी अबाउट यंग इंडिविजुअल्स, जो आज के ज़माने के लोग हैं, लड़का लड़की, एंड देर आर लॉट ऑफ थिंग्स. हम लोग जो भी पिक्चर देखते हैं, देर आर मोर टू डायमेंशनल, कि आप देखते हो कि ये सिचुएशन हुई, उसके बाद इसने ऐसे रिएक्ट किया या वो, बट लाइक यू नो वॉट हैपन्स इन साइड योर हैड वेन समथिंग ड्रास्टिक हैपन्स इन योर लाइफ, लाइक देर आर लॉट ऑफ इनर डीमंस दैट हैपन्स. And how do you deal with that? So that is what the film is based on. And story ke baare mein to I don't think I can, even if I try, main itna bata nahi paunga, because I don't have proper words which would explain it. She can actually, I can explain my character only in this film. I don't know ki puri film mein bhi aapko bata nahi sakti. Hume lagta hai ki director sir ne aapko pehle hi bata chuke honge ki antardhwani kya hai, it's all about. तो मैं सिर्फ अपने कैरेक्टर के बारे में बताऊंगी कि मेरा नाम इस फिल्म में शालिनी है, और शालिनी शी बिलोंग्स फ्रॉम ए फार्मर फैमिली जो कि दुनिया को कुछ डिफरेंट तरीके से देखती है, और जैसे कि उसके अंदर, उसके बात करने के तरीके से ना, उसके अंदर से एक सच्चाई और एक मासूमियत जो झलकती है ना, वो दिखाई देती है. बहुत ही मतलब जो बोलते हैं हम्बल लड़की है, बट शी इज़ वेरी सोफिस्टिकेटेड एंड मिस्ट्रियस ऑल्सो. तो यही कहानी है और यही शालिनी की कैरेक्टर है, ये इनकी कहानी है. ठीक, शालिनी इज समहाउ रिलेटेड टू रियल लाइफ आल्सो, बट शालिनी का भी कैरेक्टर यहाँ पे दो तरीके के दिखाया गया है. शी इज आल्सो एक्टिंग इन डबल रोल. तो दूसरी जो शालिनी है टोटली डिफरेंट, शी इज़ वेरी बबली, बहुत ही मॉडर्न टाइप की होती है, बहुत ही बिंदास कैरेक्टर की होती है. तो वो मेरे लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट था, बट ठीक है, दोनों कैरेक्टर को अलग अलग करके पोर्ट्रे करना बहुत बड़ी बात है, और जो मैंने किया है. सी बीर सर के बारे में तो मैं क्या कहूँ, मतलब
उनके जैसे डायरेक्टर, मतलब ही इज़ वन ऑफ माई मोस्ट फेवरेट डायरेक्टर इन द बॉलीवुड इंडस्ट्री. और वो इतने हम्बल है, लाइक इतने हम्बल कि मैंने कभी आज तक ऐसे इंसान को देखा ही नहीं था. मतलब बहुत ही रेयर इंसान ऐसे होते हैं. और उनका जो जितने भी वो राइटअप, मतलब जो भी स्टोरीज लिखे हैं, जो भी फिल्में वो बनाए हुए हैं, मतलब ऑल आर वेरी स्पिरिटेड मूवी. एंड उनका जो फिल्म को देखने का नज़रिया बहुत ही डिफरेंट होता है. लाइक जब अभी सेट पे अगर कोई मतलब प्रॉब्लम आती थी, कुछ भी हम लोग का एक्टिंग में प्रॉब्लम आता तो इज़ वेरी कूल, मतलब बहुत ही आराम से आते थे, प्यार से समझाते थे और बहुत ज़्यादा मोटिवेट करते थे. ऐसा नहीं कि गाली, मतलब एक्टर को डराते नहीं थे, बहुत ही कूल हैंडल करते थे. एंड मैं बोलूँगी बॉलीवुड इंडस्ट्री में ऐसे ही एक वर्सेटाइल डायरेक्टर बहुत ही रेयर है और उनकी बात कुछ अलग ही है. हाँ, मेरे लिए तो बहुत नया चीज़ था कि इस तरह का एक फिल्म बनाना, और जिसमें हमें बहुत सारा लोकेशन चाहिए था, जंगल चाहिए था, फॉरेस्ट चाहिए था, और सर का जो जो रिक्वायरमेंट था उसको मीट करना, एक वर्ल्ड क्लास फिल्म बनाने के लिए जो जो चीज़ चाहिए था, मुझे सीखने को बहुत मौका मिले. हमने बहुत काम किए सर का साथ, मैंने बहुत सीखने की कोशिश की कि कैसे एक वर्ल्ड क्लास सिनेमा बनाया जाता है. बात मैं बोलना चाहता हूँ, ये सिर्फ फिल्म मेकिंग इज सच ए इंटीग्रेटेड प्रोसेस जिसमें एक प्रोड्यूसर और डायरेक्टर कोई भी एक इंडिविजुअल्स हो, वेदर इट इज अ डायरेक्टर और वेदर इट इज अ प्रोड्यूसर, अनलेस एंटिल देर इज सम काइंड ऑफ ए कोहेरेंसी, देर इज सम काइंड ऑफ ए हार्मनी, देर इज सम काइंड ऑफ एन अंडरस्टैंडिंग, देन ओनली यू विल बी एबल टू वर्क. एंड एस्पेशली इन दिस केस Mr. Rajesh, I must tell you, he's very daring, so daring that he takes its own risk without feeling even a little pinch that he's being tremendously pressurized. And that's what it gives, the kind of a freedom. In that freedom, you act and you react, and then you also create something which you intend to do. And that's why I think it's a tremendous positive sign from the producer's point of view.